वाह, बारिश एंजॉय कर रही हो अम्ब्रेला लेके। इधर देखो, वाह, लेस खाई जा रही है। वाह, सूरभ तो बड़ी बारिश एंजॉय कर रही है। वाह, वो देखो। मेरा कोई और है, कोई और। सूरभ, अकेली अकेली खा रही हो? हमने खा लिया सारी। इसमें बाल भी गिरे होंगे बारिश में। ये देखिए, मेरे भी बाल गिरे, मेरे भी। सूरभ, अब क्या खा रही हो आप? मैं चॉकलेट ही खा रही हूँ। चीजें ही खाई जा रही हो अकेली वो तो अकेली। मैं भी खा रहा हूँ केली केली। मोटरसाइकिल और छतरी लेके जा रही हूँ। हाय हाय। मैं ले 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 कहीं यही को डाल है। कोई नहीं। आज सुबह से बारिश हो रही है, बहुत ही अच्छा मौसम है आज। ये देखो, ये आ गया। काला। ये काला ना, ये काला। ये पत्थर नहीं है। क्या है? हम जा रहे हैं मरी। हाँ जी, और ये मरी के बारिश इधर आ रही है। हाँ जी, इसे मरी ही बनाओगे। हाँ जी, इसे मरी ही बनाओगे। और ये पहाड़ है, लड़का बड़ा है। स्कूल पे ट्यूशन भी पढ़ते हैं। ट्यूशन भी गाइस, इधर देखो। आप यहाँ खड़ी हो। साथ खड़ी हो गाइस। चलो बारिश आप ले लो। बारिश आप ले लो। ठीक है, बारिश आप सही हो गया। अब मेरी केले की ब्लो है। मेरी केले की। वाह, धुआं निकल रहा है गाइस। बाय गाइस।